अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ब्रीडिंग चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी वीडियो आपको पहले मिल सके। आपको पिशाई दिखाएंगे, आपको क्या दाना खिलाता हूँ हेल्दी बर्ड्स के लिए। ये देखें आप, माशाल्लाह से बहुत हेल्दी हैं। आप भी ट्राई करें। भूसा पिशाई और तोतों के लिए बहुत हेल्दी है। आप अपने तोते को ट्राई करें, माशाल्लाह से फ़ायदा होगा। तोते सेहतमंद भी होंगे। हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जितने लाइक करेंगे आपकी वीडियो बनाएंगे इंशाअल्लाह।